पीपल, वेलकम बैक टू माय चैनल बक बक टेल्स। और मैं हूं आपके साथ पारुल। बहुत हो गया मीठा, अब मैंने सोचा है कुछ दिन थोड़ा हेल्दी खाएंगे, तो मैं अपनी हेल्थ सीरीज लेकर आई हूँ। और हेल्दी के नाम से आजकल सबसे पहले याद आता है काढ़ा। काढ़ा तो जैसे हमारी लाइफ का एक पार्ट ही बन चुका है। तो चलिए आज मैं आपको दिखाती हूँ कि मेरे घर पे कैसे बनता है। सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ इंग्रेडिएंट्स। ये गिलोय, फिर ये मैंने काली मिर्च, लौंग और दालचीनी इसका पाउडर ले लिया 1/4 छोटे स्पून का। ये सेम क्वांटिटी अश्वगंधा, हल्दी पाउडर, 1 चम्मच सौंफ, 1 बड़ा चम्मच हनी, 1 पिंच ऑफ ब्लैक सॉल्ट, 2 छोटी इलायची, 1 बड़ी इलायची, अदरक, आधा नींबू और ये 4-5 पत्ते तुलसी के। ये मैंने 1 गिलास पानी बॉईल होने रख दिया था। ये मैंने गिलोय छील ली थी, अब मैं इसको कट कर लूंगी। और ये अदरक को भी कट कर लेंगे। अब मैं ये सारा इसके अंदर डाल के थोड़ा सा कूट लूंगी। अब इसको हम पानी में डाल देंगे। गिलोय और अदरक इम्यूनिटी के लिए बहुत ही अच्छा होता है। गिलोय के अंदर जो जेल होता है ना, वो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट होता है, उससे कभी भी आपको फीवर नहीं आएगा। अब ये मैं सबसे पहले मोटी इलायची और छोटी इलायची भी इसमें डाल के कूट लूं। ये मैं इसके अंदर ही खोल के डाल दूंगी। ये काढ़ा वैसे तो मेरे पापा बनाते हैं सुबह सुबह, उन्हीं से मैंने सीखा है बनाना, सो द क्रेडिट गोज टू हिम। अब बाकी सब मसाले भी डाल देंगे। अब मैं इसको अच्छे से बॉईल होने दूंगी और बॉईल होने के बाद मैं इसको लो फ्लेम पे 5 मिनट्स के लिए ढक दूंगी। ये तुलसी पत्ता मैंने नहीं डाला अभी। तुलसी के अंदर एक वॉलेटाइल सब्सटेंस होता है, जिसकी वजह से अगर हम उसको ज्यादा देर बॉईल करते हैं तो उसके जितने भी गुण हैं वो सब वेपर्स में उड़ जाते हैं। और आप सबको पता ही है कि तुलसी बहुत ही ज्यादा गुणकारी होती है, उससे हमारी इम्यूनिटी इंप्रूव होती है। तो इसको हम थोड़ी 2 मिनट के बाद डालेंगे। और जब तक ये काढ़ा सिम पे बॉईल होता है, इतनी देर में एक और चीज दिखाती हूँ आपको। ये 8-10 तुलसी पत्ता मैं मटके में डालने वाली हूँ। आप अपनी बॉटल में भी डाल सकते हो। इससे सारा दिन हम वही पानी पीते हैं और जो तुलसी के गुण होते हैं वो सारे पानी के अंदर आ जाते हैं। तो लो फ्लेम पे भी बॉईल होते हुए 2 to 3 मिनट्स हो गए। अब मैं इसके अंदर ये 4-5 तुलसी पत्ते तोड़ के डाल दूंगी। मेरा काढ़ा तैयार हो गया। अब इसको सबसे पहले छान लेते हैं। मेरा काढ़ा बन के तैयार हो गया। लेट मी टेस्ट। ये पीने में भी बहुत ही टेस्टी है। और अगर आप इसको एक बार भी दिन में पिएंगे तो आप कभी भी बीमार नहीं होंगे। आप इसको डेली रूटीन में अडॉप्ट कर सकते हैं। और आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। और प्लीज मुझे को आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ही जरूरत है। तो वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब का, उसे फटाफट से दबा दो। थैंक यू।